कुछ बोलेगा भाई? ये एक आ गया छेद, मतलब 3 डंक 3 जगह हमारा है। अभी देखना ये कोई दिखे दिखे। ओ भाई साहब 102 पैक पैक आवाज आ रही है गाइस, सबने देखा कैसे आवाज आ रही है? अगर डंक पेल देते ना बस काम हो जाता। लेकिन अच्छा यहाँ पे इसको मुंडी पकड़ना पड़ता पहले ही। छोटा वाला है ना, पकड़ा नहीं जा रहा ढंग से। गाइस देख रहे हो, अलग ही माहौल बना पड़ा है। सारे भाई आ चुके हैं, मतलब ये पहले वाले पहले निकले पड़े थे और हम आए हैं बाद में। तो अभी मैं तो रिकॉर्ड करते रहूँगा बैठे बैठे। मैं तो नहीं जा रहा पकड़ने, क्योंकि मेरे से पकड़ा भी नहीं जाता। ये देखो फिर से एक बार, ले जा हमारी टीम को फिर से मिला है। मार दिया हाथ पे, देख रहे हो गाइस, मार दिया डंक हाथ पे। इतना ज्यादा स्वेलिंग होएगा ना वहां पे, अब सूज भी जाता है। की करबे? ये देख रहे हो, ओह कैसे लहर रहा है। ये देखो, देख रहे हो भाई, 3 छेद, मतलब 3 डंक 3 जगह हमारा है। अभी देखना ये जब सूजेगा ना फिर पता लगेगा। कपकपी आ जाती है पूरे बॉडी में। मछली पकड़ना भी खेल नहीं है बच्चों का, मछली पकड़ना भी खेल नहीं है बच्चों का। निकल जाता है तेल अच्छों का। ओ गाइस यहाँ देखो, यहाँ टांग पे एक डंक लगा है। देख रहे हो? तो गाइस दिख रहा है आपको पूरा 1 2 3 डंक, पूरा हाथ कपकपी आ गई। बेहोश हो जाते गाइस, जिससे आपको बता दूं इसके डंक से। ये एक आ गया। अरे यार ये केकड़ा वेकड़ा मत फेंक। ये देखो कैसे जा रहा है। चल जीवन दान इसको। कौन सी मच्छी? पकड़ इसको और यहाँ लाके दिखा पहले। गाइस ये देख रहे हो, मेरे को नाम नहीं पता इसलिए बताऊंगा नहीं कौन सी मच्छी है। बुतिल। हाँ कमेंट में बताना मेरे को कौन सी मच्छी है, जिसको भी पता होगा तो। पकड़ लिया किला संजीत, उसको कपकपी आ गई है। ये देखो गाइस, हिलता डुलता इंसान। इतनी ठंडी में पानी में ऊपर से हवा चल रहा है तेजी से।
गाइस अब देखना, इस टेक्निक से भाई साहब एक भी मछली बाहर नहीं निकल पाएगी। मतलब पट्टों के बीच में ये जो जगह बनाया है ना इन्होंने साफ करके, यहीं आसपास घूमते रहेगा और जैसे बाहर निकलने जाएगा वैसे हाथ में पहुंच जाएगा, फिर उसका काम तमाम। देख रहे हो ऐसे भी पकड़े जाते हैं। और पानी का लेवल देखो कितना ज़्यादा है, फिर भी पकड़ रहे हैं यहाँ पे मछली। ये बोल কি করে হবে? कोई कार फेदा এইটা এইটাও চিনি, মুগুর চিনি তো তখন দিতে কাঁটাটা দিতে গিয়েছে, ভেড়াগুলো একটা ইয়েতে কর। এখন করবো কি করে? চ্যাং মাছের দিনে এটা নেবো কি করে ওতে শিমের মধ্যে? মানে ব্যাগে ঢেলে দিয়ে ব্যাগে ঢেলে রেখে দাঁড়ায় আর হাড়িটা নিয়ে যাবে। आज में तो बैगे ढले हाथ नहीं हटा है कहाँ माथा मुझे नहीं पगला सुधा। देखा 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 वीडियो ही देखा। कोई तेरे कहाँ मारा? बहुत फटे बड़ा थे बाबा। मानिक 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 देखा देखा। साला आग लगा दिया यहाँ पे भी। दिख रहा कैसे आवाज आ रहा है। ले खैर खून ज्यादा निकल रहा है, जल्दी से दिखा ऑडियंस को। देख रहे हो गाइस कितना ज्यादा खून हो गया। देखा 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 देखा। दबा दबा के खून निकाल के दिखा रहे। अभी एक साइड से लगा दिए, जितने भी सूखे हैं ना ये सब एक साइड से जलते रहेंगे। ये जंगल टाइप का बन रहा है ना, पता नहीं क्या क्या है इसके अंदर। हाँ? छटर पटर आवाज आ रहा है। सांप वाप रहेगा तो ऐसे निकल के भगेगा सीधा पानी में। तो गाइस अभी घर की तरफ निकलेंगे, जितनी फिशिंग करनी थी हो चुकी है, क्योंकि अभी कांपने लग गए सारे। इतने डंक मारेंगे, इतने कांटे चुभाएंगे तो घर नहीं जाएंगे तो और क्या होगा। हाथ टल मत करिए देखकर। पानी निकाल और हमें सब मत फेले देना नहीं। कांप कैसे रहा है? এই একটা একটা করে আবার ডবল করলি না, জল বেরোয়। কাঁপতেছে। खोल देखिए। यही तो देख। শিঙি ধরেছি আমি, একলা শিঙি আছে না, ল্যাসটা ধরে বের করে দে। कुछ बोलेगा भाई?
है गाइस, तो फाइनली अब कर देते हैं ब्लॉग को एंड। मछली वछली पकड़ चुके हम, कांटे भी लग चुके, कांप भी रहे बंदे। कांपने वाले कितने हैं यहाँ पे? दो है, दो, एक में या देखिए। एक्चुअली गाइस मछली ने डंक मार दिया इनको, जिस वजह से कब कब आ रहे हैं। एक्चुअल में बुखार आ जाता है, लेकिन अगर जैसे कोई रैंडम बंदा हो ना, बुखार आ जाएगा। ये तो गांव में रेगुलर मतलब पकड़ते ही रहते हैं ये लोग, तो थोड़ा बहुत पेन होगा बस इनको। और अगर कोई नॉर्मल बंदे को मार दिया ना भाई, बुखार आ जाएगा उसको, तुरंत रह नहीं पाएगा, इतनी ज़्यादा स्वेलिंग होएगी। Like the video if you enjoy and share it with your friends and subscribe the channel, but don't forget to press the bell icon.